सुनो सुनो सुनो, जब भी खांसी लंबी चले तो सिर्फ सिरप नहीं, सोच भी बदलो, ये टीबी भी हो सकता है। खांसी छोटी बात नहीं, टीबी की हो सकती शुरुआत भी। अच्छा सुनो, राजू को 2 हफ्ते से खांसी है। पहले तो ठीक हो गई थी, लेकिन अब फिर से हो गई है। जब बार बार खांसी आए तो टीबी का टेस्ट जरूर करवाएं। पर मुझे टीबी कैसे हो सकता है? मैं तो एक्सरसाइज भी करता हूँ और यंग भी हूँ। और यही गलती सब करते हैं, ये सोचना कि टीबी सिर्फ कमजोर लोगों को होता है, ये सबसे बड़ा धोखा है। जांच में ही समझदारी है, टीबी से बचाव की तैयारी है।